क्या आप जानते हैं कि इसराइल के सबसे ज़्यादा फाइटर जेट किसने शो तक किए? तो बस अब ये रिकॉर्ड 1967 से सैफ अल आज़म के पास है, पाकिस्तानी पायलट थे ये, और ये डिप्लॉय किए थे जॉर्डन में 1967 में एज अ पाकिस्तानी रिप्रेजेंटेटिव। और उन दिनों में क्या हुआ कि अरबों की जंग लगी इसराइल के साथ, तो इन्हें जो सा ड्यूटी पे भेजा गया। भाई साहब ने जो सा 2 दिनों में इसराइल के 2 फाइटर जेट मार गिराए। नेक्स्ट डे जो सा ये इराक में गए, इराक में भी सेम किस्सा हुआ, 2 और फाइटर जेट मार गुजारे। तो दुनिया की बहुत बड़ी मिलिट्री पावर मानी जाती है इसराइल, और उस टाइम अरबों के खिलाफ इसराइल जंग जीत गया था। इसी वजह से तो आज उनकी कंट्री इधर कायम है, वरना जंग का मकसद ये था कि अरब सारे ममालिक इकट्ठे हुए थे ताकि इसराइल को ख़त्म किया जाए। तो भाई साहब, पाकिस्तानी पायलट जो उनसे ना माजी में किसी के काबू आए, ना आज आ रहे हैं। और अगर आपको किसी से शक है तो अपने मसाइल से पूछ लें।